Hello friends, good evening. Welcome to another vlog of Shiro our Hero. होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं। ये हम ट्रेन में हैं, मैं आप सबको बता दूँ। एंड मैं और शीरो ट्रैवल कर रहे हैं। आज हम लोग जा रहे हैं इसकी नानी के घर, मतलब मेरे पेरेंट्स के यहाँ। हम सब बहुत एक्साइटेड हैं क्योंकि हम पहली बार शीरो के साथ ट्रैवल कर रहे हैं ट्रेन में। और मेरे साथ है मेरी दीदी, जीजू और मेरी नीस। वी आर ऑल सेट टू लीव फॉर द स्टेशन एंड सभी लोग घर के बहुत इमोशनल हो रहे हैं बिकॉज शीरो भी हमारे साथ जा रहा है। एंड वो अभी से ही शीरो को बहुत मिस करने वाले हैं। तो हम पहुंच चुके हैं अपने स्टेशन पे। ये है शियालदा रेलवे स्टेशन और यहीं से हम अपनी ट्रेन बोर्ड करने वाले हैं। तो अब हम जा रहे हैं स्टेशन के अंदर और स्टेशन के अंदर ही जो है पार्सल ऑफिस है। सबसे पहले हम वहीं जाएंगे जहाँ पे हम शीरो के लिए बुकिंग करेंगे। तो शीरो का बुकिंग हो चुका है और अब हम बढ़ रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म की तरफ। वहाँ पार्सल ऑफिस में हमें शूटिंग नहीं करने दिया गया तो मैं आपको दिखा नहीं पाऊँगी, लेकिन आपको डिटेल में सब कुछ बताऊँगी। अभी हम वेट कर रहे हैं अपनी ट्रेन के आने का। ये आ गई है हमारी ट्रेन दुरंतो और जो यहाँ से स्टार्ट करेगी शाम के 5 बजे और हम पहुँचेंगे रात के 1:30 बजे। कैसा लग रहा है आपको फर्स्ट टाइम ट्रेन में बैठ के? হয়েছে শিরো? ये था शीरो का रिएक्शन जैसे ही ट्रेन स्टार्ट हुआ। वो ज़ोर ज़ोर से बात करने लगा क्योंकि उसे समझ में नहीं आ रहा था कि ये हो क्या रहा है। वो बैठा हुआ है एंड ज़मीन चलने लगी। शीरो, शीरो, where are you going? शीरो वैसे काफ़ी इंजॉय कर रहा है ट्रेन में।
is my niece Shreya. How are you feeling? Just nice. And this is my sister चंद्रमा और ये है मेरे जीजू। और शीरो के तो मज़े ही मज़े हो गए हैं, सब मिलके उसे पैम्पर किए जा रहे हैं। शीरो के साथ ट्रैवल करने में बहुत मज़ा आ रहा है। वो बहुत क्यूट है और वो हमेशा मेरे साथ खेलता है। शीरो ये मेरा पहला ट्रैवल है विद आवर पेट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम बहुत कंफ्यूज थे पहले कि कैसे जाना है, क्या करना है, सारे प्रोसीजर्स का पता नहीं था। लेकिन अब जब हम पता चल गया है हमें, तो मैंने सोचा क्यों ना ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया जाए। तो हम ट्रैवल कर रहे हैं कोलकाता से आज वाराणसी। उसके लिए जो है हमने शियालदा से अपना ट्रेन बुक किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता देती हूँ कि हमें क्या क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट है अपने पपी को अपने साथ ट्रेन में ट्रैवल करने के लिए। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका पपी आपके साथ आपके के कंपार्टमेंट में रहे, तो आप सिर्फ और सिर्फ एसी फर्स्ट क्लास में अपना टिकट आप उसे लेके ट्रैवल कर सकते हैं। और किसी क्लास में अगर आपने टिकट बुक किया है तो आप उसे अपने साथ नहीं रख सकते हैं। तो हमने भी एसी फर्स्ट क्लास में अपना टिकट बुक किया था। एंड आपको ज़रूरत है कि एक पूरा केबिन आप बुक करें। तो इट इज़ रिक्वायर्ड कि आपका डॉग फुल्ली वैक्सीनेटेड हो एंड उसके सारे वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट आपके पास हो। एंड देन आपको डॉक्टर से एक फिट टू ट्रैवल सर्टिफिकेट भी लेना पड़ेगा। इन सारी चीज़ों की आपको ज़ेरॉक्स आपके पास रखना पड़ेगा। हमारे पास नहीं था, लेकिन हमें उसे स्टेशन से ही ज़ेरॉक्स करवाना पड़ा। हम इसको लेके नहीं गए थे, तो आप ये मिस्टेक बिल्कुल ना करें कि आप अपने साथ लेके चले। एंड आपको पहले तो स्टेशन आके पार्सल ऑफिस में उसका बुकिंग करवाना पड़ेगा। एक फॉर्म दिया जाता है जहाँ पर आपको अपने डॉग की डिटेल्स एंड अपने सारे डिटेल्स, ट्रेन की डिटेल्स आपको लिखना पड़ेगा। एंड वो जो है आपको डॉग को बुक कर देते हैं कि आप उसे अपने साथ लेके जा सकते हैं। एंड वो एक टिकट कुछ चार्ज लेके आपको वो टिकट देते हैं, सो दैट आप अपने डॉग को अपने साथ लेके जा सकते हैं। इस तरह का टिकट हमें दिया गया। इसके लिए हमको चार्ज दिया गया 417 रुपीज़। Now we have reached our final destination. It's 1:25 in the night. ट्रेन बिल्कुल राइट टाइम था और अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ। We are so excited to finally reach home. Hope you enjoyed this video. See you soon with lot more videos of all the fun we have here. Till then, stay tuned and please do like, share and subscribe to this channel.